Let me stand next to my friend. Come, come. A delightful evening, delightful moments. Anushka, I wish you all the best, my darling. You have a breath of fresh air in this industry, and with the confidence you have expressed yourself in front of this audience. All of us wish you the best, and I'm not only sure, but God will take you to a very great and successful career. I congratulate Shashi and Anu for producing you, protecting you, guiding you to this happy day on stage. My good friend Mahesh Bhatt, like my good friend Sonu said, he is definitely a breath of fresh air in our industry of pseudo-intellectuals. He is a great man, wonderful human being, and the very thought process is very evolved. And his daughter Alia is one of the finest actors I've ever seen. And of course, meri bitiya, hum dono ki bitiya jo hai, she is one of the finest actresses too. I wish Saleem and Suleiman for creating such magical numbers. Such magical numbers. Believe me, music is not only the food of life, it's the soul of the film. And today all of us may say something, mean something, but I speak from my heart, from the bottom of my heart. I wish Shashi and Anu, who are my very dear friends from a long time, they always say I never turn up because due to some engagements or the other, I'm not as important as my friend Shatru, who's a member of parliament, minister, etc., everything. But it has so happened, I apologize to you publicly, that I could not make it to your functions genuinely, Shashi. You made it, Anu, you made it up and today. And today I promised, because hamari bitiya aa rahi hai, bitiya ki barat niklegi aur aasman tak chhuegi. Jai Hind. Thank you. Thank you, ladies and gentlemen. Please enjoy yourself, have your cocktail and dinner, and crew can stay for question answers. Thank you, everybody. See, firstly, you have to understand what the story is all about and really get into the story, get deeper than what you can normally when you're reading a story, you understand all the characters and then try to say it in the best way that you can. So, जो भारतीय शादियाँ होती हैं, जो Indians तो उसके लिए बहुत ही research करना होता है. तो क्या-क्या चीजें आपने की शादी को के research को? Well, shadi ka research, we didn't do so much in the sense we had to ask people ki how it's done, and we've seen marriages before, right? So it's not so much of a research that one has to do about that. But what research we had to do was more on human relationships and how they would work on the film. We try to make it as real as possible and deal with people who are in love. Can you brief the concept what you have done in the film? What type of wedding Yeah, this film is about two friends who are very good friends and who realize later on that probably they were in love with each other all the time. So that's the basic thing about film. Thank you. Anil Sinde. Dada.
अंदर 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 हो गया हो गया बोल बड़ू बोल अरे वेडिंग की लड्डू खाते हैं पुलाव क्यों होती है यहाँ पे शादी के लड्डू खाए कहते हैं यहाँ पुलाव क्यों होती है बड़ू मैं यही कहूँगा कि मेरे दोस्त के बच्चे की पिक्चर है उनको मुबारकबाद दूंगा बाकी आप अगर लड्डू छोड़ के आप पुलाव की बात कर रहे हैं मतलब आपकी जबान पे चढ़ा हुआ है पुलाव का टेस्ट लड्डू तो खाते ही है मेरा मगर पुलाव कौन देता है शादी के पुलाव भी खा लो मजे लो एंजॉय योरसेल्फ एंड हैप्पी टू बी हियर कोई शादी आपको याद हो जिसमें आप मेरी खुद की बे कुछ एंजॉय किया हो जबरदस्त अभी तक कर रहा हूँ चल बाय बेटी लॉन्च हो रही है बहुत अच्छी बात है हम सब बाराती बन के आए हैं आई विश देम ऑल द बेस्ट दिगंत और अनुष्का को बहुत बहुत बधाई आई थिंक ये पिक्चर बहुत चले इसका म्यूजिक बहुत चले सब को बहुत पसंद आए यही दुआ है सर आपने बहुत सालों से बॉलीवुड को ऑब्जर्व किया है क्या फर्क पाते हैं पिछले जमानों में और आज के जमाने आज का जमाना थोड़ा ज़्यादा ऑर्गेनाइज हो गया है अभी मोर ऑर्गेनाइज वे में पिक्चरें बनती हैं स्टार की डेट्स हो या प्रोफेशनलिज्म बहुत ज़्यादा है अभी सर जो कॉर्पोरेट दखल है वो कितना नहीं नहीं वो बहुत ज़रूरी है कॉर्पोरेट बहुत अच्छे से उसको रिलीज़ करते हैं अच्छे से मार्केट करते हैं वो सब बहुत अच्छे से इनफैक्ट ऑर्गेनाइज हो गई है इंडस्ट्री अभी सर टॉकिंग अबाउट बॉलीवुड व्हाट इज गोइंग ऑन द प्रोफेशनल फ्रंट कुछ अगर आप कहना चाहें व्हाट एल्स इज गोइंग ऑन द प्रोफेशनल फ्रंट कौन सी पे आप अभी फिलहाल काम हम लोग अभी दो तीन पिक्चरों पे काम कर रहे हैं रेस 3 पे भी काम कर रहे हैं स्क्रिप्ट पे काम कर रहे हैं तो बहुत जल्दी अनाउंसमेंट आएगी थैंक यू सो मच रमेश सर एक आईटी टू मैं भी यहां गेट में मैरिड हां अरे हाय कैसे हो सर इधर सर इधर तो वेल इट्स वेरी एक्साइटिंग मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि अनुष्का मैं और मैं साथ में पले बढ़े तो मैं उनके ट्रेलर के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ और आई थिंक वेडिंग पुलाव इज समवन ऑलवेज एवरीवन स्पेशल क्योंकि मेरी भी शादी हुई है सो इट्स इट्स अ फेस्टिविटी आई थिंक बहुत चैलेंजिंग तो हर किसी के लिए होता है ये कोई डिफरेंस नहीं है कि अगर आप स्टार किड हैं तो आपके लिए आसान होगा आई थिंक इट्स द सेम फॉर एवरीवन एक बार आपकी मूवी रिलीज हो गई तो फिर ऑडियंस ही डिसाइड करेगी आपका फेट क्या होगा तो आई विश हर ऑल द बेस्ट एंड आई होप दैट इट्स अ ह्यूज सक्सेस आई थिंक एक्चुअली आप हर शादी में जाते हैं पंजाबी शादी में जाते हैं तो पुलाव तो होता ही है तो आई थिंक दिस इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग टेक ऑन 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 अ शादी एंड इट्स अबाउट अ डेस्टिनेशन वेडिंग सो आई थिंक पुलाव थोड़ी हटके चीज़ है तो आई एम श्योर मूवी और ट्रेलर भी हटके होगा थैंक यू सचिन कैसा लग रहा है आपको नहीं आज और वो पूछेगा यार क्या होता है कि वेडिंग पुलाव के अंदर
काफ़ी सारे एलिमेंट्स होते हैं, सब्जी जाती है, थोड़ा सा राइस जाता है, थोड़ी कभी मटन जाता है, थोड़ा चिकन जाता है, तो वैसी ही कुछ ये फिल्म भी है, थोड़ा सा अलग एलिमेंट्स हैं इसमें, थोड़ी सी शादी है, थोड़ी सी जुदाई है, थोड़ा सा प्यार है, थोड़ा सा गुस्सा है, और हमारा म्यूज़िक भी वैसे ही कुछ है, थोड़ा सा लव सॉन्ग्स है, कुछ डांस करने के लिए सॉन्ग्स है, कुछ शादी के गाने हैं, कुछ जुदाई के गाने हैं, तो म्यूज़िक वैसे है और फिल्म भी वैसी है। तो शादी का गाना किस तरीके के शादी के गाने और एक लाइन गुनगुनाना? फिलहाल तो एक्चुअली ये एक ऐसी फिल्म है जिसमें 7 गाने हैं, और आजकल म्यूज़िकल फिल्म्स बनती नहीं, पर ये फिल्म चूँकि हमने सोचा कि यू नो एक शादी डिपेंड यानी पूरा शादी के ऊपर आधारित है, पूरी फिल्म बेस्ड है, तो इसलिए हमने लिबर्टी ली और हमने एक्चुअली सिचुएशन सिर्फ 4 गानों की थी, लेकिन हमने 3 गाने और क्रिएट किए स्टोरी के साथ, सिचुएशन के साथ। तो जैसे बैंड बाजा बारात आई थी, बड़ी धमाकेदार फिल्म थी, बड़ा म्यूज़िक उसका बड़ा धमाकेदार था, हमें उससे भी ज़्यादा उम्मीद है वेडिंग पुलाव से, और बहुत मज़ा आया म्यूज़िक क्रिएट करने साथ में, और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इसका म्यूज़िक बहुत लोग पसंद करें। एक गाना जो है वो एक लव सॉन्ग है इसमें, जिसका नाम है ओ जानिया, बहुत ही प्यारा सा कॉम्पोजिशन है, और गाना ऐसा है कि वो टाइमलेस गाना है, लव सॉन्ग है। सोच मैं हो जरा ये क्या हो गया, लग रहा है मुझे सब नया नया, ओ जानिया हाल ये कैसा है, इश्क के जैसा है, तूने मुझे क्या कर दिया, ओ जानिया हाल ये कैसा है, इश्क के जैसा है, तूने मुझे क्या कर दिया। थैंक यू।